अरे आप कहाँ थी बहन जी? हाँ, मैं यहाँ किचन में ही थी। अच्छा अच्छा, क्या नाम है आपका? विनो। ओ ओ, फ़ोन नंबर 224-625-0273। कहाँ रहती है? बार्टलेट में अच्छा, यहाँ क्यों आई है? सेवा करने। कौन सी वॉलंटियर। सेवा? कच्चा खाने बनाने के लिए। हाँ, तो कच्चा खाना आपको सेवा लगती है? हाँ, सेवा सेवा करनी है तो हॉस्पिटल चले जाओ, बहुत लोग वहाँ बीमार है। या मैं जॉब भी वहाँ पे करती हूँ, पर मुझे ओह। यहाँ अच्छा लगता है। अच्छा अच्छा, आपकी जॉब कौन सी है? नर्सिंग की है। नर्सिंग। या अच्छा, तो नर्सिंग के बिजनेस में कितने सालों से है आप? 10 years। अच्छा, कितने लोगों को ठीक किया? कितने लोगों के डायबिटीज आपने हटाए? नहीं हटा पाए। नहीं हटा नहीं हटा पाए। पाए। अच्छा, दवाई बीपी। देते हैं ओनली। अच्छा। तो यहाँ आपने देखा है आपका पूरा परिवार इसमें लगा है, तो यहाँ आपका अनुभव कौन सा है? अनुभव, मेरी सिस्टर इन लोग का डायबिटीज़ चला गया। हाँ, उसकी ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम थी, वो चली गई। बराबर है। ओबेसिटी। ओबेसिटी चली गई। अच्छा। फ्रोजन शोल्डर था। तो मुकेश भाई पटेल आपके क्या लगते हैं? मेरे ब्रदर इन लॉ। अच्छा, तो उनको क्या फ़ायदा हुआ? उनको तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ, उनके लिए उनके हिसाब से ही हम लोग ये सेवा में है। करेक्ट, सबसे ज़्यादा फायदा हुआ, लेकिन कौन सा सभी को उसके बताओ। कमर में प्रॉब्लम था, बैक की प्रॉब्लम थी और बहुत ज़्यादा थी। डॉक्टर्स बोल रहे थे सर्जरी करानी पड़ेगी, और वो चल भी नहीं सकते थे, जॉब भी नहीं कर सकते थे। तो ये दर्द था, रोग था, कितने सालों से था? वो सालों से पता नहीं एग्जैक्टली सालों से कितने था, पर वो जॉब पे उनको इंजरी हुई थी। हाँ, जॉब पे इंजरी हुई थी, यानी कि डेट वाज द एक्सीडेंटल केस। राइट। तो एक्सीडेंट के केस में भी उनको फ़ायदा हो गया। हो गया या बराबर है। या उनके कितनी ही बार डॉक्टर ऑफिस में गए थे, मैनी डॉक्टर्स को बताया, उन लोगों ने सर्जरी करवानी बोली थी। आउट पेशेंट सर्जरी भी उन्हें कराई थी कुछ। करेक्ट, और पर फिर वो भी कुछ भी नहीं। हाँ। अच्छा। तो ये कितने लंबे समय तक डॉक्टर की ट्रीटमेंट चली? Probably 1 to 1.5 year। करेक्ट करेक्ट। और बाद में जो इस नई भोजन प्रथा है एनडीएस, इसको फॉलो करने से कितने समय में उसको परिणाम मिल गया? तुरंत ही मिल गया था। फिर बाद में उन्हें चालू रखा, तो फिर बैक का प्रॉब्लम तुरंत चला यानी गया। कुछ दिन या वीक में। 1 वीक में। वेरी गुड वेरी गुड। तो ये अनुभव से आप भी प्रभावित हुई, या आपका परिवार प्रभावित हुआ, या और सभी को फायदा हुआ, या और इस सेवा में जुड़ गए हैं। या थैंक यू, गॉड ब्लेस यू, गो अहेड।